First of all, very good morning to all of you. In this class, I am going to start with the topic, the pituitary gland. Before going to start, first revise our previous class content, that is endocrine gland, and how many types of endocrine glands are situated in our body. That first is pituitary gland. This is also known as master gland, then hypothalamus gland, which is master of master gland, then pineal gland, which also control the circadian cycle, then iske baad thyroid glands, which is situated on the laryngeal region or butterfly in shape, then parathyroid gland, which is situated on the thyroid gland in four lobes. Then come to the lower side or thoracic region, the main gland is thymus. Then below the thoracic region, abdominal region, there are adrenal glands, then which is situated above to the kidney or superficial part of the kidney. Then another gland is gonadotropin or gonads, which also perform the endocrine glands, that is testes and ovary. Here we are going to start some part of pituitary gland. We have already discussed in previous class, that is not part, hormone, which are secreted from pituitary gland. In this class we study about pituitary gland in detail. First, pituitary gland is situated in the cavity of brain known as cella thoracica cavity. Situated in the cavity of brain called cella thoracica cavity. तो सीला टर्सिका कैविटी में ये सिचुएटेड होते हैं, सीला टर्सिका कैविटी. एंड द पार्ट ऑफ एड्रिनल पिट्यूटरी ग्लैंड इज आल्सो नोन एज एड्रिनो हाइपोफाइसिस एंड न्यूरो हाइपोफाइसिस. नाउ एक स्ट्रक्चर देख लेते हैं, देन इसके डिफरेंट पार्ट स्टडी करते हैं. हियर इट इज ऑलरेडी आई हैव डिस्कस्ड इन प्रीवियस क्लास दैट इट इज कनेक्टेड विद द hypothalamus through a stalk. Here this part is known as stalk, anterior pituitary gland and posterior pituitary gland. Anterior part is known as here hypothalamus. Hypothalamus, anterior pituitary gland, anterior pituitary gland, which is also known as adenohypophysis. Hypophysis. Now posterior pituitary gland is known as, here it is posterior pituitary gland. Gland known as neurohypophysis. Now adenohypophysis have two part, divided in two part, that is pars distalis and pars intermedia. Pars distalis and pars intermedia. Divided in two part, that is first part is pars distalis and pars intermedia. Now pars distalis and intermedia, they both are fused with each other and form adenohypophysis. They didn't separated with each other. In human brain or human
पिट्यूटरी ग्लैंड, इन्हें सेपरेट नहीं किया जा सकता है, तो ये एकदम फ्यूज होते हैं पार्स इंटरमीडिया मिडिल पिट्यूटरी, ऑल्सो नोन एज मिडिल इंटरमीडिएट पिट्यूटरी और मिडिल पिट्यूटरी। नाउ दिस पार्ट, नाउ यहाँ पे व्हाई दिस इज पोस्टीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड आर नोन एज न्यूरोहाइपोफाइसिस, बिकॉज इट इज डायरेक्टली लिंक्ड विद द न्यूरॉन्स और स्टिमुलेटेड बाय द न्यूरॉन्स विच इज सिचुएटेड इन द हाइपोथैलेमस। नाउ दिस now terminal part of axon stimulate this posterior part of the pituitary gland also known as neurohypophysis, iski wajah se ise neurohypophysis bola jata hai kyunki jo hypothalamus hai isse direct neurons connected rehte hain with the posterior pituitary gland और कनेक्ट होकर डायरेक्ट इसके फंक्शन को रेगुलेट करते हैं, वेयर एज इंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड इज इनडायरेक्टली रेगुलेटेड बाय द हाइपोथैलेमस रीजन, इनडायरेक्टली रेगुलेटेड बाय द हाइपोथैलेमस रीजन। यहाँ पे इसके साथ कुछ ब्लड वेसल्स भी प्रेजेंट होंगे, यहाँ पे ब्लड वेसल्स जो इंटीरियर पिट्यूटरी पार्ट होंगे इसमें ये क्या करते हैं कि ब्लड वेसल्स के थ्रू कनेक्टेड रहते हैं इंटीरियर पिट्यूटरी पार्ट विद हाइपोथैलेमस। हाइपोथैलेमस ब्लड वेसल्स, नाउ ब्लड वेसल्स यहाँ पे जो हाइपोथैलेमस है यहाँ पे न्यूरॉन्स प्रेजेंट होंगे जो इनडायरेक्टली कंट्रोल करेंगे पार्स डिस्टेलिस पार्ट ऑफ एडिनो हाइपोफाइसिस को। ये कैसे इनडायरेक्टली कंट्रोल करते हैं, क्योंकि गोनेडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन ये रिलीज डायरेक्ट इसमें ना होके एडिनो हाइपोफाइसिस में रिलीज ना होके ये ब्लड वेसल्स में एंडोक्राइन जितने भी हार्मोन्स होते हैं ये सिक्रीट होते हैं जी एन आर एच दैट इज गोनेडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन। रिलीजिंग हार्मोन गोनेडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन ये डायरेक्ट इंटीरियर पार्ट ऑफ पिट्यूटरी या एडिनो हाइपोफाइसिस में ना जाकर ब्लड वेसल्स में सिक्रीट किए जाते हैं थ्रू हाइपोथैलेमस न्यूरॉन, हाइपोथैलेमस के न्यूरॉन से, और इस तरीके से गोनेडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन ये क्या करते हैं रेगुलेट करते हैं पिट्यूटरी के फंक्शन को। नाउ जो एडिनो हाइपोफाइसिस से ऑलरेडी हमने बहुत सारे हार्मोन्स प्रीवियस क्लास डिस्कस करे थे, तो ये इस पार्ट में से कौन कौन से न्यूरॉन्स निकलते हैं कौन कौन से एंडोक्राइन हार्मोन्स रिलीज होते हैं बाय इंटीरियर पार्ट ऑफ पिट्यूटरी ग्लैंड एंड बाय द पोस्टीरियर पार्ट ऑफ द पिट्यूटरी और इंटरमीडिएट एंड पोस्टीरियर पार्ट ऑफ द पिट्यूटरी ग्लैंड कैसे रिलीज होते हैं ये सभी ना यहाँ पे एक एक डिस्कस कर लेते हैं। जो पास डिस्टेलिस पार्ट है यहाँ से बहुत सारे हार्मोन जैसे कि ऑलरेडी हमने प्रीवियस क्लास में डिस्कस किए थे कौन कौन से हार्मोन रिलीज होंगे, जीएच हार्मोन, ग्रोथ विच इज ऑल्सो नोन एज ग्रोथ हार्मोन, तो एक एक करके हम ये सभी डिस्कस करेंगे। ग्रोथ हार्मोन एंड प्रोलैक्टिन ACTH, थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन, गोनेडोट्रोपिन हार्मोन, गोनेडोट्रोपिन हार्मोन गोनेडोट्रोपिन हार्मोन, देन यहाँ पे गोनेडोट्रोपिन के बाद जन देन हार्मोन रिलीज होंगे दीज आर FSH एंड LH। गोनेडोट्रोपिन में ये FSH फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन, देन LH ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन,
ये सिक्रीट होंगे गोनेडोट्रोपिन हार्मोन में. देन अनदर हार्मोन आर ACTHR, एड्रिनोकॉर्टिकोट्रॉपिक हार्मोन विच स्टिमुलेट एड्रिनल ग्लैंड को स्टिमुलेट करेंगे फॉर द सिक्रीशन ऑफ स्टेरॉयड हार्मोन. दिस स्टेरॉयड हार्मोन आर, ये हमें बाद में डिस्कस करेंगे डिफरेंट पार्ट. देन पास इंटरमीडिया से सिक्रेट होते हैं ओनली वन हार्मोन MSH. That is melanocyte stimulating hormone. Now, एक एक करके पहले पास डिस्टेलिस एंड पास इंटरमीडिया या एडिनो हाइपोफाइसिस के हार्मोन डिस्कस कर लेते हैं. देन वी स्टार्ट द फिर हम पोस्टीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड और न्यूरोहाइपोफाइसिस के हार्मोन डिस्कस करेंगे. मेनली यहाँ पे दो हार्मोन ही सिक्रीट होते हैं, ऑक्सीटोसिन एंड वैसोप्रेसिन और ADH, विच इज ऑल्सो नोन एज वैसोप्रेसिन को ADH भी बोला जाता है. नाउ यहाँ से स्टार्ट करते हैं ग्रोथ हार्मोन, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं. और GH ये सिक्रीट होंगे इंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड से या एडिनो हाइपोफाइसिस से. डिस्टल सिक्रीटेड बाय पास डिस्टेलिस पार्स डिस्टेलिस से ये सिक्रीट होते हैं पार्ट ऑफ इंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड. यहाँ से सिक्रीट होंगे व्हेन जब इनका ये क्या करेंगे कंट्रोल करेंगे ग्रोथ ऑफ ह्यूमन कंट्रोल ग्रोथ ऑफ ह्यूमन. जनरली ये बोन की ग्रोथ को रेगुलेट करते हैं. अगर इनका सिक्रीशन अगर ज़्यादा हो गया पार्स डिस्टेलिस पार्ट से या इंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड से एडिनो हाइपोफाइसिस से तो इनका अगर सिक्रीशन अगर ज़्यादा हो गया तब क्या होगा. ज़्यादा सिक्रीशन होने के वजह से जो बोन है वो बहुत ज़्यादा इलांगेट हो जाएंगे, ब्रॉड हो जाएंगी और नॉर्मल जो शेप होता है वो बोन का वो भी डिस्टॉर्टेड शेप होगा ना. इस समय क्या बोला जाएगा इसे एक्चुअली में ये डिजीज कॉज कर देंगे और वो डिजीज होगा नोन एज जाइजेंटिज्म. ओवर सिक्रीशन और एक्सेस सिक्रीशन ऑफ ग्रोथ हार्मोन कॉज जाइजेंटिज्म. इसमें जो पर्सन है उसकी हाइट एक्सेस हो जाएगी, हाइट ऑफ पर्सन इंक्रीजेस, हाइट ऑफ पर्सन सडनली इंक्रीजेस विद इंक्रीजिंग जी एच हार्मोन ग्रोथ हार्मोन के प्रेजेंस में क्या होगा सडनली इंक्रीज कर जाएंगे और जो हाइट होगा वो नॉर्मल मतलब एबनॉर्मल हाइट होगी. जो ये हाइट होगी वो एक्चुअली में एबनॉर्मल हाइट. नाउ सेकेंड, अगर इसका सिक्रीशन GH हार्मोन अगर सिक्रीट होना कम हो जाए तब क्या होगा, ये स्टंटेड ग्रोथ को फॉलो करें. स्टंटेड उस इंडिविजुअल का स्टंटेड ग्रोथ होगा, शॉर्ट या डॉर्फिज वो क्रिएट हो जाएगा. तो
less secretion of growth hormone causes stunted growth or dwarfism. Dwarfism cause होगा. अब now एक और disease denoted है जब excess zygentism भी cause हो सकता है और excess secretion में acromegaly. Now zygentism में कुछ इतने proper कोई एबनॉर्मेलिटी नहीं होती है, लेकिन जैसे कि यहाँ पे हाइट एबनॉर्मल हो जाएगा, लेकिन अदर बॉडी फंक्शन अभी भी नॉर्मल रहेंगे. ना एक्रोमेगैली में क्या होगा, एक्रोमेगैली में जो वो पर्सन है, जब यहाँ पे ग्रोथ हार्मोन एक्सेस हो जाएगा उस पर्सन में, तो वो डिस्टॉर्टेड बॉडी फंक्शन या एबनॉर्मल बॉडी ग्रोथ और साथ में वो फेस डिस्टॉर्टेड हो जाएगा, साथ में उस पर्सन की एज भी इंक्रीज होने लग जाएगी और फाइनली इन सीवियर केस वो पर्सन डाई भी कर जाता है. तो ये फैटल होगा उस पर्सन के लिए अगर ग्रोथ हार्मोन बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है. और जाइजेंटिज्म में नॉर्मली हाइट बढ़ती है, दैट इज 7 फीट हाइट अप्रॉक्सीमेटली हो जाएगी. नाउ एक्रोमेगैली में क्या होगा, वो सीवियर डिजीज कॉज कर देते हैं और नॉर्मली वो उनके फेस पे दिखने लग जाता है, जो डिस्टॉर्टेड ग्रोथ है, बोन डिस्टॉर्टेड ग्रोथ करने लग जाते हैं. मतलब कि वो प्रॉपर रेगुलेशन नहीं होता है बोन ग्रोथ का, और वहाँ पे रेगुलेट नहीं हो पाने की वजह से, डिस्टॉर्टेड ग्रोथ होने की वजह से जो बोन है उनका स्ट्रक्चर इरेगुलर हो जाता है. नॉर्मली ये फेस पे दिखता है. अब जनरली इसे क्या होता है कि इसे पहले डायग्नोज नहीं किया जा सकता है, क्योंकि इसके सिम्टम्स इतने दिखाई नहीं देते हैं. एक्चुअली में ये मिडिल एज में होना होता है, मिडिल एज में स्टार्ट होता है एक्रोमेगैली डिस्कस कर लेते हैं. एक्रोमेगैली विच इज कॉज बाय एक्सेस ऑफ ग्रोथ हार्मोन. जब ग्रोथ हार्मोन अगर एक्सेस हो जाए तब उस केस में एक्रोमेगैली कॉज होगा, और एक्रोमेगैली एक्सेस ग्रोथ हार्मोन, इसमें क्या होगा कि जो बोन होंगे, बोन इनलार्ज इररेगुलरली. नाउ प्रीवियसली इसे डायग्नोज नहीं किया जा सकता है जब ये इसमें हार्मोन अगर कम है तो डायग्नोज नहीं किया, लेकिन सीवियर केस में, इन सीवियर केस कॉज डेथ ऑफ दिस पर्सन. सीवियर केस में उस पर्सन की डेथ हो जाएगी. अब यहाँ पे एक्रोमेगैली के बाद नेक्स्ट हार्मोन इज थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन, विच इज आल्सो सिक्रेटेड बाय इंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड और एडिनो हाइपोफाइसिस, TSH थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन. थायरॉइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन विच इज सिक्रेटेड बाय एडिनो हाइपोफाइसिस ऑफ इंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड, सिक्रेटेड बाय एडिनो हाइपोफाइसिस, पार्स डिस्टेलिस, पार्स डिस्टेलिस ऑफ इंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड. पार्स डिस्टेलिस ऑफ इंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड. नाउ यहाँ पे क्या करेंगे, ये
थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन नाम से ही इंडिकेट हो रहा है कि दे स्टिमुलेट थायराइड ग्लैंड फॉर द सिक्रीशन ऑफ थायरोक्सिन हार्मोन. दे स्टिमुलेट थायराइड ग्लैंड फॉर द सिक्रीशन ऑफ थायरोक्सिन हार्मोन T3 एंड T4. थायरोक्सिन हार्मोन T3 एंड T4 ये सिक्रीट मेनली करेंगे और इनका फंक्शन होगा. ना यहाँ पे नेक्स्ट हार्मोन इज ACTH. ACTH which is also secreted by the pars distalis part. ACTH adrenocorticotropic hormone secreted by pars distalis part of anterior pituitary gland Now, अब ये क्या करेंगे मेनली इनका फंक्शन क्या होगा. एंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड को किसे लिए रिलीज होते हैं. दे स्टिमुलेट करेंगे एड्रिनल कॉर्टेक्स को फॉर द सिक्रीशन ऑफ एड्रिनल कॉर्टेक्स फॉर द सिक्रीशन ऑफ ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स और स्टेरॉइड हार्मोन. ग्लूकोकॉर्टिकॉइड और स्टेरॉइड हार्मोन के सिक्रेशन के लिए ये रिस्पॉन्सिबल होंगे और ऑल्सो स्टिमुलेट करेंगे एड्रिनल ग्लैंड को फॉर द सिक्रीशन ऑफ एपिनेफ्रिन एंड नॉन एपिनेफ्रिन. ग्लैंड फॉर द सिक्रीशन ऑफ नॉरएपिनेफ्रिन के सिक्रीशन के लिए ये रिस्पॉन्सिबल होंगे. और ये एक्चुअली में ये कब सिक्रीट होते हैं जब ह्यूमन को बहुत ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत पड़े तब ये ग्लूकोकॉर्टिकॉइड सिक्रीट होते हैं एपिनेफ्रिन एंड नॉरएपिनेफ्रिन. जब एनर्जी की ज़रूरत कब पड़ती है जब या तो वो बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज कर रहा हो देन उसे किसी किसी भी
चीज से या किसी भी अनदर एनिमल से लड़ने के लिए अगर जरूरत हो तो ये एक तरीके से ये स्ट्रेस हार्मोन भी होते हैं जो सिक्रीट होते हैं, और सिक्रीट इसलिए होते हैं क्योंकि पर्टिकुलर उस ह्यूमन को पर्टिकुलर जो भी कोई भी सिचुएशन आया हो उस सिचुएशन से बाहर निकालने के लिए, ये फाइट करने के लिए और बहुत सारी चीज़ें होती हैं इसमें, ये हम एड्रिनल ग्लैंड में डिस्कस करेंगे। तो अभी तक इतना ही। यहाँ पे ये कैसे ACTH पिट्यूटरी इंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड से सिक्रीट होते हैं, दे स्टिमुलेट एड्रिनल कॉर्टेक्स फॉर द सिक्रीशन ऑफ ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स एंड ऑल्सो स्टिमुलेट एड्रिनल ग्लैंड फॉर द सिक्रीशन ऑफ एपिनेफ्रिन एंड नॉन एपिनेफ्रिन हार्मोन्स। नाउ नेक्स्ट हार्मोन इज प्रोलैक्टिन हार्मोन विच इज ऑल्सो सिक्रीटेड बाय द इंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड। प्रोलैक्टिन हार्मोन, प्रोलैक्टिन हार्मोन मेनली रिस्पॉन्सिबल फॉर द और सिक्रीटेड बाय एंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड इंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड से सिक्रीट होते हैं एंड दे स्टिमुलेट मेमरी ग्लैंड फॉर द ग्रोथ। दे आर रिस्पॉन्सिबल फॉर द ग्रोथ ऑफ मेमरी ग्लैंड। And also help in secretion of milk. Secretion of milk. Milk के secretion के लिए responsible होंगे। Now यहाँ पे next hormone is gonadotropin hormone, that is FSH and LH. तो FSH पहले डिस्कस कर लेते हैं फिर LH. FSH that is follicle stimulating hormone. Hormone stimulates which is also secreted by the interior pituitary gland and stimulates follicles for growth and formation of graafian follicle. ग्राफियन फॉलिकल के ग्रोथ और सिक्रीशन में मेनली हेल्प करेंगे। और नेक्स्ट इज LH हार्मोन विच इज ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन। विच इज ऑल्सो सिक्रेटेड बाय द एंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड एंड स्टिमुलेट कॉर्पस ल्यूटियम फॉर द सिक्रीशन ऑफ प्रोजेस्टेरोन हार्मोन विच मेंटेन यूटरस वॉल। यूट्रस वॉल तो नॉर्मली प्रेगनेंसी के टाइम क्या होगा, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन एक्चुअली में ये ओव्यूलेशन करते हैं, ओव्यूलेशन दैट मीन्स कि ओवरी से ओवम को रिलीज करने के लिए मेनली फंक्शन होंगे। देन ऑल्सो स्टिमुलेट द कॉर्पस ल्यूटियम फॉर द सिक्रीशन ऑफ
प्रोजेस्टेरॉन विच इज अ प्रेगनेंसी हार्मोन और मेंटेन एंडोमेट्रियम वॉल और यूट्रस वॉल को ये मेंटेन करते हैं फॉर द प्रॉपर इम्प्लांटेशन ऑफ एम्ब्रियो. एम्ब्रियो के प्रॉपर इम्प्लांटेशन के लिए ये हेल्पफुल होंगे. नाउ नेक्स्ट इज LH एंड FSH के बाद नेक्स्ट हार्मोन इज MSH. MSH दैट इज मेलानोसाइट स्टिमुलेटिंग हार्मोन. मेलानोसाइट स्टिमुलेटिंग हार्मोन secreted by pars intermedia media of adenohypophysis. Adenohypophysis pars intermedia ke pars se ya इंटरमीडिएट पिट्यूटरी ग्लैंड से ये सीक्रेट होते हैं मेलानोसाइट स्टिमुलेटिंग हार्मोन. दीज स्टिमुलेट एंड द फंक्शन ऑफ दीज हार्मोन आर स्टिमुलेट मेलानोसाइट सेल्स साइट सेल्स फॉर द फॉर्मेशन ऑफ मिलानिन पिगमेंट. एक्चुअली में यहाँ पे होता क्या है, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे जैसे सनलाइट अगर ज़्यादा हो गई तो हम सन ग्लासेस इसलिए यूज करते हैं क्योंकि पर्टिकुलर उस लाइट की इंटेंसिटी को कम किया जा सके. ना यहाँ पे अगर सनलाइट डायरेक्ट आइज पे पड़ते हैं दैट मीन्स कि हाई इंटेंसिटी की अगर सनलाइट होती है तब क्या होगा, ये आइज के थ्रू ब्रेन के सिला तर्सिका कैविटी में प्रेजेंट जो इंटीरियर पिट्यूटरी पार्ट है इसके पास इंटरमीडिया को स्टिमुलेट करेंगे विद द हेल्प ऑफ न्यूरॉन और सिग्नल्स. इंटरमीडिया को जब स्टिमुलेट करते हैं जब हाई इंटेंसिटी की लाइट आइज पे पड़ती है तो वो स्टिमुलेट करेंगे इस पिट्यूटरी ग्लैंड को एंड पार्ट इज पार्स इंटरमीडिया पार्ट को फॉर द सिक्रीशन ऑफ मेलानोसाइट स्टिमुलेटिंग हार्मोन. मेलानोसाइट स्टिमुलेटिंग हार्मोन रिलीज होंगे ब्लड ये क्योंकि एंडोक्राइन ग्लैंड्स हैं यहाँ डक्टलेस ग्लैंड्स हैं तो ये हार्मोन रिलीज होंगे इन ब्लड और ब्लड स्ट्रीम के थ्रू ये डिफरेंट स्किन पूरे स्किन में चले जाएंगे. जितने भी मेलानोसाइट्स सेल्स हैं ये मेलानोसाइट पिगमेंट मेलानिन पिगमेंट का फॉर्मेशन करना स्टार्ट कर देंगे और जिसके वजह से हमारा स्किन का टोन डार्क हो जाता है ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ मेलानिन पिगमेंट. एक्चुअली में ये क्या करेंगे, मेलानिन पिगमेंट ये यूवी रेडिएशन से हेल्प करते हैं जो सनलाइट से आ रही है तो प्रोटेक्टिव लेयर का फॉर्मेशन करते हैं. ये प्रोटेक्टिव लेयर फॉर्म बाय मेलानिन पिगमेंट. दैट मीन्स कि जो यूवी रेज है इनसे प्रोटेक्ट करने के लिए ये मेलानिन हमारे स्किन पे बढ़ जाता है कि इनसे प्रोटेक्ट किया जा सके ताकि वो रैशेज ना पड़ सके और ये एनी हाउ हार्म ना करें. नाउ नेक्स्ट यहाँ पे न्यूरोहाइपोफाइसिस जितने भी हार्मोन हैं ये हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे.